खांसी की दवा बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी वो है 1 कप पानी, थोड़ी सी लौंग और 1 कटोरी। सबसे पहले 1 कप पानी को इस कटोरी में डालना है और लौंग के 5 दाने इस 1 कप कटोरी में डाल देना है। उसके बाद इस कटोरी को तब तक उबालना है जब तक ये पानी आधी कटोरी या आधी ना हो जाए। इसको तब तक उबालना है जब तक ये आधी कटोरी ना हो जाए और इसका सुनहरा रंग ना आ जाए। देखिए फ्रेंड, लगता है अब ये सुनहरा रंग आ गया है और आधी कटोरी पानी भी हो गई है। देखिए इसका रंग सुनहरा कलर पे रंग हल्का हल्का आ गया है। तो अब हम इसको थोड़ी देर ठंडे करके जब पीने लायक हो जाए तो इसको हल्का हल्का धीरे धीरे पीना है। और इसमें से लौंग निकाल के किसी कप में या ग्लास में छान के रख लेना है और जब पूरी तरह या हल्का ठंडा हो जाए तो उसको लेके धीरे धीरे पी लेना है। तो देखिए फ्रेंड, ये हमारा दवा बन के तैयार हो गया है। ये आधे कप भी हो गया है और सुनहरा कलर का इसका रंग भी आ गया है। फ्रेंड, इसको 3 बार दिन में बना के पीना है, सुबह, दोपहर और शाम। और ये 3 दिन के अंदर आपकी खांसी को तुरंत ख़त्म कर देगी। ये बहुत कारगर दवा है। एक बार इसको जरूर आजमाएं बना के। धन्यवाद।